वालेकुम। तो जी हाँ, अगर आपने वॉशिंग मशीन जो है वो परचेज़ करनी है या परचेज़ करने के बारे में सोच रहे हैं, तो ये वीडियो जो है वो आपने मस्ट देखनी है। तो इसमें मैं आपको बताऊँगा कि हमारे पास जो वॉशिंग मशीन के टॉप ब्रांड है, उस पे रिव्यू करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं जी, सुपर एशिया का ब्रांड है, इस पे वीडियो होगी। हायर का देख सकते हैं, इकोस्टार का देख सकते हैं, नेस्ट गैस का देख सकते हैं। तो सबसे पहले बताता चलूँ, ना ही मुझे किसी ब्रांड से जो है वो प्यार है और ना ही किसी ब्रांड से नफ़रत है। मेरा जस्ट जो काम है वो है आपको गाइड करना कि आपको कौन-सी वॉशिंग मशीन जो है वो आपको परचेज़ करनी चाहिए। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो और चलते हैं जी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले जो आप देख सकते हैं, जो हमारे पास कैपेसिटी है वो तकरीबन 12 केजी की कैपेसिटी में उसका रिव्यू करेंगे। सुपर एशिया, हायर, इकोस्टार, नेस्ट गैस, ये तकरीबन ऑल जो कैपेसिटी है वो 12 केजी में है, यानी कि लार्ज कैपेसिटी के साथ है। तो इसका रिव्यू करते हैं और चलते हैं जी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले चलते हैं जी हम सुपर एशिया की ब्रांड की तरफ। ब्रांड की बात की जाए सुपर एशिया है, मॉडल की बात की जाए एस से शावर वॉश है। और नॉब आप देख सकते हैं 1 2 3 नॉब के साथ है, जिसकी जो है इसमें 1 वे 2 वे का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सेकंड जो बटन है जी ये आपका आगे जी इसके ड्रेन का, यानी कि इसका जो आप ड्रेन करेंगे तो पहले आपने इस बटन से आपने ड्रेन करना होगा, तब आपने जो इसका पाइप है वो ड्रॉप करना होगा, तब आपका ये ड्रेन होगा। और यहाँ हमें इस पर मिलता है जी वॉश टाइमर जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जो मैक्सिमम 15 मिनट का दिया गया है। पावर लाइट आपको देखने को मिलती है, वाटर इनलेट आपको देखने को मिलता है, और इस टाइप का आपको इसका टॉपलेट देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप इस पे जो है वो कपड़े रब करके यहाँ भी आप वॉश कर सकते हैं। तो चलें इसे ओपन कर लेते हैं और चेक करते हैं कि क्या चीज़ देखने को मिलती है। सबसे पहले आपको बताते चलो, इसका जो टॉपलेट है वो आपको यहाँ फिक्स देखने को नहीं मिलेगा। सबसे एक पॉइंट आपको ये देखने को मिलेगा। और सुपर एशी की कोई भी वॉशिंग मशीन लेंगे उसमें ये आपको एसेसरी देखने को मिलेगी। इसकी बास्केट आ गई, फिक्स आ गई, और ये आपका ड्रेन पाइप आ गया। तो ये तमाम एसेसरी आपको इसमें देखने को मिलेगी। तो ये हमारे पास आ चुके जी वारंटी कार्ड। अगर वारंटी की बात की जाए सुपर एशिया की, तो जो सुपर एशिया आपने वॉशिंग मशीन में वारंटी दे रहा है वो 5 ईयर इसकी मोटर की और 1 ईयर इसके पार्ट्स की वारंटी दे रहा है। काफ़ी अच्छी इसकी सर्विस है, कंप्लेन वगैरह कुछ भी नहीं है। और ये हमारे पास आ चुके थे इसका पुल सेटर, काफ़ी बड़े साइज़ का इसके पुल सेटर दिया गया है। फ़िल्टर आपको दिया गया है, जैसे कि इसका जो मॉडल था वो शावर वॉश था। ये आप देख सकते हैं यहाँ इसका शावर वॉश है। शावर वॉश बेसिक टेक्नोलॉजी ये होती है कि ये पानी आपका सक करके यहाँ से आपका दोबारा ड्रॉप करता है, जिसकी वजह से आपकी जो कपड़ों की वॉशिंग क्वालिटी है वो काफ़ी उसको बेहतर बनाता है। 1 2 3 4, ये 4 लेयर से आपका जो वाटर है वो आपको ड्रॉप करेगा, जिससे आपकी वॉशिंग क्वालिटी है वो काफ़ी बेहतर आपको महसूस होगी। और चेक करते हैं जी ये आपको क्या दे रहा है जी। जैसे कि आप देख सकते हैं जी, लिंट फिल्टर है वो आपको दे रहा है, बजर साउंड के साथ है, न्यू जापानीज़ टेक्नोलॉजी, एनर्जी सेविंग है, डबल स्ट्रॉम पुलसेटर का वो अपने इस पे टैग पे जो है वो आप क्लेम कर रहा है सुपर एशिया। अगर इनके सेल की बात की जाए तो बेहतरीन इनकी सेल है, फीडबैक भी कस्टमर की तरफ से बेहतरीन है। अगर हाँ कहा जाए कि पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा सेल होने वाला मॉडल है वो यकीनन सुपर एशिया ही उसमें टॉप में जाएगा। बेहतरीन इनकी प्रोडक्ट है। प्लास्टिक मटेरियल की बात की जाए वो भी आपका बिल्कुल फ्रेश है, 4 व्हील के साथ है, कहीं भी आप इसे मूव कर सकते हैं। तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कौन सी वॉशिंग मशीन है फर्स्ट सेकंड थर्ड। आज जो हमारी वॉशिंग मशीन होंगी सबको नंबरिंग देंगे। तो सेकंड ब्रांड की बात की जाए वो हमारे पास आ चुका है जी हायर का। ये आप देख सकते हैं जी, बेहतरीन इसकी लुक है। ये हायर का तकरीबन अगर कहा जाए बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल आया है मार्केट में। सबसे पहले चलते हैं इनके टैग पे। टैग में आपको ये क्लेम कर रहा है जी सुपर बिग कैपेसिटी के साथ है, हाई पावर गेट टेक्नोलॉजी है, रेड गार्ड है बेस प्लेट के साथ, एंटी बैक्टीरियल पुलसेटर है। तो ये तमाम जो है अपने टैग पे जो है वो क्लेम कर रहा है। तो चलें चेक करते हैं और चेक करते हैं क्या चीज़ आपको यहाँ देखने को मिलेगी। सबसे पहले अगर पैनल की बात की जाए, पैनल पे आपको 2 मूड 3 मूड जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, जेंटल, स्टैंडर्ड और स्ट्रॉन्ग। ये 3 मूड आ गए। फिर उसके बाद इस पे जो मैक्सिमम टाइमर है वो भी आपको यहाँ 15 मिनट का देखने को मिलेगा, जबकि यहाँ आपको ड्रेन का कोई भी बटन देखने को नहीं मिलेगा। जैसे हमारे पास सुपर एशिया का था, उसका जो ड्रेन सेलेक्टर है वो आपको दिया गया था। जस्ट आपको हायर में 2 नॉब देखने को मिलेगी, और यहाँ आपको वाटर इनलेट जो है वो भी आपको देखने को मिलेगा, जिसकी मदद से आप इसका जो टैंक है वो आप फिल कर सकते हैं। तो चलें इसे ओपन कर लेते हैं। तो जैसे हमने ओपन किया तो यहाँ हमें प्लस पॉइंट ये मिला कि इसका जो टॉप लिड है वो फिक्स है, ये आप देख सकते हैं। और अगर चलते हैं जी इसके फ़िल्टर की तरफ, तो इस टाइप का जो फ़िल्टर है वो आपको देखने को मिलेगा। पुलसेटर जो है उसका काफ़ी बड़े साइज़ के साथ है, बल्कि जैसे कि हमारे पास सुपर एशिया जो था शावर वॉश के साथ था, यहाँ आपको वो टेक्नोलॉजी देखने को नहीं मिलेगी, बिल्कुल आपका सिंपल है। और यहाँ आपको वारंटी कार्ड देखें, बात की जाए वारंटी कार्ड की हायर की, तो हायर आपको जो वारंटी दे रहा है वो 10 ईयर मोटर की और 1 ईयर इसके पार्ट्स की दे रहे हैं। तो अगर बताते चलूँ जी, वारंटी का कोई इस तरह का ख़ास इशू नहीं है कि आपको 5 ईयर वो है एक्स्ट्रा मिल रही है। आपको बताते चलूँ जो इसकी वारंटी होती है मोटर की वो आपकी वन टाइम ही इसकी जो मोटर है वो रिप्लेस होगी, अदरवाइज़ इसकी जो वारंटी है वो आपकी जैसे कि बताया था 1 टाइम ही होगी। और इसके बाद जो है इसके सर्विस चार्जेस जो है वो आपके अप्लाई हो जाएंगे मोटर के पार्ट्स के।
तो वारंटी की अगर बात की जाए तो हायर आपको 10 साल की वारंटी दे रहे हैं, 1 ईयर पार्ट्स की सेल पार्ट्स की वारंटी दे रहे हैं। अगर सेल की बात की जाए जी बेहतरीन की सेल है, प्रोडक्ट इनकी जो है बेहतरीन है, फीडबैक भी कस्टमर की तरफ से अच्छा है और जो कंपनी का रिस्पॉन्स है, सर्विस है, वो भी बेहतरीन है, शानदार है। अगर कहा जाए तो वो ज़ाहिर बात है कम नहीं होगा। 4 व्हील के साथ है, इजीली मूव कर सकते हैं। प्लास्टिक जैसे कि एक और पॉइंट था, जो हमारे पास सुपर एशिया की वॉशिंग मशीन थी, ये आपकी है जी डबल प्लाई के साथ है। अब डबल प्लाई क्या होती है वो भी आपको बताते चलो जी। डबल प्लाई ये है कि इसकी दोनों तरफ जो है वो इन और आउट जो है, दोनों तरफ इसका जो है प्लास्टिक बॉडी में यूज़ किया गया है। डबल कोटिंग के साथ आपकी सुपर एशिया की वॉशिंग मशीन है। अगर इसी तरह कंपेयर किया जाए हायर के साथ, तो हायर की जो लेयर है वो आपकी सिंगल है, मीन्स के सिंगल प्लाई के साथ है। पर अदरवाइज़ इसका जो प्लास्टिक है अच्छा है, कोई इस तरह की कंप्लेन वगैरह कुछ भी नहीं है। थोड़ी सी आपको इस पर केयर करनी पड़ेगी क्योंकि इसकी जो फ्रंट है वो आपका बिल्कुल सिंगल प्लाई के साथ है, अदरवाइज़ इसकी जो मटेरियल है वो बेहतरीन है। तो नेक्स्ट ब्रांड है जो हमारे पास वो आ चुका है जी इको स्टार। अब इको स्टार जो है बेसिक जो है ग्री का को ब्रांड है, ग्री से डील कर रहा है, सर्विस भी आपको ग्री की तरफ से मिलेगी। बेहतरीन की भी वॉशिंग मशीन में जो प्रोडक्ट है वो भी सेल जो है अच्छी रही है, कंप्लेन वगैरह उस तरह की कुछ भी नहीं थी। तो यहाँ आप चेक इसके टैग पे जी बिगर साइज़ के साथ है जी, स्ट्रॉन्ग बॉडी मटेरियल है, पावर वॉश मोटर है जी, एंटी शॉक एंटी डस्ट प्लास्टिक बॉडी है। तो इस तरह के जो ऑप्शन है वो आपको दिए गए हैं। तो इसके पैनल की तरफ चलते हैं जी। पैनल की तरफ सबसे पहले इसका जो मॉडल है वो है जी 1202 इसका मॉडल है। वाटर इनलेट जो है वो आपको देखने को मिलेगा। टाइमर जो है यहाँ भी आपको 15 मिनट को देखने को मिलेगा। जो इसका वॉश सेलेक्टर देख सकते हैं, इस पर आपको जेंटल और नॉर्मल 2 मूड देखने को मिलेंगे और आपका जो ड्रेन है वो आपको इसी बटन पे देखने को मिलेगा। तो ये आ गया जी हमारा पास इकोस्टार की वॉशिंग मशीन। तो इसकी अगर हाइट की बात की जाए, मेरे हिसाब से जो इसकी हाइट है वो इन्होंने कोई एक्स्ट्रा ही दे दी है, काफ़ी लार्ज हाइट है। तो चलें इसका जो टॉप लिड है वो ओपन कर लेते हैं। तो ये इसका टॉप लिड जो है वो ओपन हो चुका है जी। ये आप देख सकते हैं जी, काफ़ी बड़ी गहराई के साथ इसकी जो डीप है वो इसका टैंक है वो दिया गया है। इसमें आपको थोड़ा सा इशू भी फेस करना पड़ सकता है, वो ये है कि अगर आपकी घर में हाइट कम है तो ये जो चीज़ है ये आपको थोड़ी सी डिस्टर्ब कर सकती है। फ़िल्टर आपको देखने को मिलेगा और ये हमारे पास आ चुके हैं वारंटी कार्ड। अगर वारंटी की बात की जाए जी, के साथ जो आपको वारंटी दे रहा है वो आपको दे रहा है जी 3 ईयर मोटर की और 1 ईयर पार्ट्स की, जो कि आप पूरे पाकिस्तान में क्लेम कर सकते हैं कहीं से भी। ये आपको वाटर इनलेट जो है वो आपको देखने को मिलेगा। टॉप लिड जो है इनका फिक्स है। ये जो फ़िल्टर इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा, इसमें भी शावर वाश है वो टेक्नोलॉजी नहीं दी गई। प्लास्टिक जो है इसका बिल्कुल फ्रेश है, नीट एंड क्लीन है और ये भी हमारा तकरीबन सिंगल प्लाई के साथ है, पर इसकी जो प्लास्टिक मटेरियल है वो काफ़ी शानदार है। तो लास्ट में इसकी जो प्राइस है वो भी आपको अपडेट करूंगा कि क्या कौन सी कंपनी क्या प्राइस आपको दे रही है, कौन सी वॉशिंग मशीन है वो आपको परचेज़ करनी चाहिए, कौन सी प्लस पॉइंट के साथ है। तो ये हमारे पास आ चुकी है जी इको स्टार की वॉशिंग मशीन। और नेक्स्ट बात की जाए नेस गैस, तो फाइनली नेस गैस ने भी एक एक्सपेरिमेंट किया था, वो भी अपनी वॉशिंग मशीन जो थी मार्केट में लेकर आए थे, काफ़ी अच्छी इनमें स्टार्टिंग में सेल रही है। तो चेक करते हैं जिसमें नेस गैस का आपको क्या दे रहा है जी। वाटर इनलेट जो ऑप्शन है वो आपको देखने को मिलेगा। ये आपको 1 वे 2 वे का भी ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिलेगा। मॉडल की बात की जाए जो 112 ST प्रो इसका मॉडल है। जो आपको टाइमर भी देखने को मिलता है वो आपको 15 मिनट का टाइमर जो है वो आपको देखने को मिलेगा। जो इसका प्लास्टिक अगर मटेरियल की बात की जाए, कोई फिनिशिंग की बात की जाए तो वो इतना कोई ख़ास नहीं है। और टॉप लिड जो है इसका ओपन कर लेते हैं, इस तरह का टाइप टॉप लिड जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जो इसके साथ प्रॉपर फिक्स नहीं है। और सबसे पहले जी इसकी टब की तरफ चलते हैं। तो टब हमारे पास इसका आ चुका है जी। ये आप देख सकते हैं 12 kg कैपेसिटी के साथ है। ये भी शावर टेक्नोलॉजी के साथ है, पर यहाँ आपको जो फ़िल्टर है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। फुल सेटर जी, ये हमारे पास फुल सेटर आ गया और ये हमारे पास वारंटी कार्ड आ गया। तो नेक्स्ट गैस जो अपने अप्लायंस वॉशिंग मशीन में वारंटी दे रहा है वो आपको दे रहा है 5+1 ईयर, यानी कि 5 साल मोटर की और 1 साल पार्ट्स की वारंटी जो है वो आपको दे रहा है। सर्विस जो है जी, अगर उस तरह की बात की जाए कोई इतनी ख़ास नहीं रही इस सीज़न में, कोई नेक्स गैस की सर्विस शानदार नहीं थी। वॉशिंग मशीन जो की बात की जाए सेलिंग की, तो वो भी सही थी सेलिंग। तो वो भी मैं आपको लास्ट में इसकी रेटिंग बताऊंगा कि कौन सी वॉशिंग मशीन जो है वो आपकी बेस्ट रहेगी। तो अगर इसके टैग की बात की जाए जी, कलर प्रोटेक्टर है, सेव एंड एनर्जी है जी, ड्यूरेबल मोटर है जी, मैक्सिमम RPM है। तो ये जो टैग अपने टैग में वो मेंशन कर रहे हैं। अब आ जाते हैं जी इसकी वॉशिंग मशीन के। मैं अपने एक्सपीरियंस के लिहाज से आपको बताता हूँ कि कौन सी वॉशिंग मशीन जो है वो आपने परचेज़ करनी है और कौन सी वॉशिंग मशीन जो है वो आपके लिए परफेक्ट रहेगी। तो सबसे पहले अगर बात की जाए, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि मुझे किसी ब्रांड से कोई मोहब्बत या किसी ब्रांड से कोई भी नफ़रत नहीं है। मेरा काम जो है वो जस्ट आपको गाइड है। ज़ाहिर बात है कोई भी कस्टमर जो हमारे पास आता है वो ज़ाहिर बात है अपने पैसे खर्च करता है, तो वो अपने लिए एक बेहतर चीज़ लेना चाहता है। तो सबसे पहले जी चलते हैं जी सुपर एशिया की बात की जाए। जो सुपर एशिया की अगर इनकी
क्वालिटी की बात की जाए, सर्विस की बात की जाए तो मैं कहूँगा बिल्कुल शानदार है। आप कहीं से भी सुपर एशिया का कोई ब्रांड है वो आप ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। कोई भी कंप्लेन वगैरह इस तरह की ज़ाहिर बात है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स होती है उसमें कंप्लेन आती है, बट हमारे पास जो सुपर एशिया की रेशो है वो बहुत ही कम है और सर्विस इसकी जो है वो भी तकरीबन बेहतर है। तो ये सुपर एशिया की वॉशिंग मशीन है वो आप परचेज़ कर सकते हैं। अगर इस मॉडल की प्राइस की बात की जाए तो ये आपको शावर वॉश 240 मिलेगा जी, 24,500 का, बिल्कुल लास्ट एंड फाइनल डिस्काउंट करके। और इसके बाद आते हैं जी हायर की तरफ। हायर की जो मैं कहता हूँ जो इनकी सर्विस है वो बेहतरीन है, बेहतरीन इनका फ़ीडबैक है कस्टमर की तरफ से भी और इनकी सर्विस की तरफ से भी। तो ये भी आप परचेज़ कर सकते हैं। हायर का नेशनल इंटरनेशनल ब्रांड है, तो आप इज़िली ये जो है इस पे भी हायर पे भी जा सकते हैं। अगर इसकी मॉडल की बात की जाए, इसके जो मॉडल है वो है जी 130 1217 इसका मॉडल है। ये अभी बिल्कुल लेटेस्ट आई थी। इससे पहले हमारे पास जो इनका ओल्ड मॉडल आता था वो इस शेप में आता था, जो इसका टॉप लिड होता था वो फिक्स नहीं होता था। ये आप देख सकते हैं, ये भी हमारा 12 kg की कैपेसिटी में है। जबकि हायर अब जो थोड़ी सी अपडेट लेकर आए जो कि काफ़ी बेहतर है, जो इसका टॉप लिड है वो इसके साथ फिक्स है। तो इसकी अगर प्राइस की बात की जाए, ये आपको मिलेगा 26,000 का। तो ये भी आप इसे जो है इजीली परचेज़ कर सकते हैं। अब आते हैं जी इकोस्टार पे। इकोस्टार जो हमारे पास आ गया, ये भी अपनी वॉशिंग मशीन लेकर आया था। तो इनकी कोई सेल उस तरह नहीं रही, पर इसकी जो वॉशिंग मशीन की कंप्लेन है वो हमारे पास इस तरह की कोई भी नहीं है। तो अदरवाइज़ आप इस पे भी जा सकते हैं, इकोस्टार पे भी। तो इसका जो एक 12 kg में हमारे पास जो आया है, इसकी जो लेंथ है वो काफ़ी है, तो आप इसकी वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो सकते हैं। अदरवाइज़ इसमें हमारे पास 10 kg की भी वॉशिंग मशीन आती है, उस पर भी आप जा सकते हैं। वैसे इनकी जो क्वालिटी है वो भी आपकी बेहतरीन है। अब आते हैं जी नेस गैस की। तो नेस गैस जैसे ही पहले हमारे पास स्टार्टिंग में आई थी वो हमने काफ़ी और शानदार इसकी सेलिंग हमारे पास रही थी। इनकी ट्विन टॉप में भी आई थी, सिंगल में भी आई थी। तो इनकी डिज़ाइन जो थी वो काफ़ी अच्छी थी। डबल में अगर बात की जाए, जो हमारे स्पिनर और वॉशिंग के साथ आती है, यानी कि डबल के साथ आती है। तो उसकी बाद में आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो कंप्लेन है वो आना शुरू हो गई, तो मीन्स के उस तरह कोई बेहतरीन फ़ीडबैक नहीं मिला। अगर इनके स्पिनर की बात की जाए वो भी इस तरह की शानदार नहीं थी। डबल वॉशिंग मशीन जो थी वो भी कोई उस तरह का ख़ास रिस्पॉन्स नहीं मिला था, कंप्लेन थी। तो नेस गैस पहले हमारे पास आपको पता है जैसे कि गैस अप्लाइंसेस में नेस गैस सबसे बेस्ट था, तो उनमें अब भी है। पर वॉशिंग मशीन में जो इनका तजर्बा रहा है वो कुछ इस तरह का ख़ास नहीं रहा है। सर्विस से भी थोड़ा सा हम इस सीज़न में जो है वो डिसहार्ट हुए हैं। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, सबसे पहले अगर आप चाहते हैं जी सुपर एशिया पे जाएँ, हायर पे जाएँ, ये दोनों टॉप टाकर के जो हैं वो आप कह सकते हैं जी बेहतरीन जो है वो टॉप सेल पाकिस्तान में इस सीज़न में रहा है। तो थर्ड पे अगर इकोस्टार पे जाते हैं वो भी बेस्ट है। और फिर नेस गैस तो मैं अभी आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि वॉशिंग मशीन में इन्होंने थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं, थोड़े से इसको बेहतर बनाएंगे तो फिर आप उस पर भी जा सकते हैं। तो रिपीट जो है एक दफ़ा इसकी जो प्राइस है वो दोबारा रिपीट कर देता हूँ। हमारे पास जो नेस गैस का मॉडल है जी NWD 112 ST प्रो, इसकी जो प्राइस है ये आपको मिलेगा 20,500 की। इकोस्टार की आपको वॉशिंग मशीन मिलेगी 12 kg में। जो इसका मॉडल है वो ये है जी, इसका ये आपको प्राइस कॉस्ट मिलेगी 28,000 की। अगर हायर की बात की जाए तो ये आपको मिलेगी 26,000 की, और सुपर एशिया की 24,500 की आपको मिलेगी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। होपफुली आपको पसंद आई होगी। तो इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।